ओ, ओ, नमस्कार, मैं रॉकीबिल इस्लाम चौधरी। आप लोग देख रहे हैं 24 लाइव असम। मैं अभी आया असम के नॉर्थ ईस्ट के बरपेटा जिले में बिलासीपारा, और इतना प्यार कभी भी मरता नहीं, मौत से भी डरता नहीं। प्यार कभी भी मरता नहीं, मौत से भी डरता नहीं। लुट जाएंगे, मिट जाएंगे, मर जाएंगे हम, जिंदा रहेंगे हमारे रास्ता। जुबान को सकती नहीं, ये नजर कह सकती नहीं, ये जुबान को सकती नहीं। मैं कहूँगी गम सहूँगी, चुप रहूँगी क्या, बेबस हूँ लेकिन नहीं बेजुबान। ओ, जब तक है जान जाने जहाँ मैं नाचूंगी। जब तक है जान जाने जहाँ मैं नाचूंगी, मैं गाऊंगी, मैं नाचूंगी, मैं गाऊंगी। महफूजा यास्मीन का पिताजी क्या करता है? कार चलाते हैं। कहाँ पे? कार ड्राइविंग करता है, जो मिलता है जहाँ मिलता है वही चलाता है। तो उसको इकोनॉमिकली प्रॉब्लम, ज़्यादा प्रॉब्लम है। क्या कहना आपको पूरा दुनिया को? मैं सब लोगों को धन्यवाद देता हूँ और सब लोगों से ये महफूजा के लिए आशीर्वाद चाहता हूँ। आप लोग का हेल्प चाहता हूँ। आप लोग थोड़ा आगे ले जाइए उसको, यही चाहता हूँ।